फूड पांडा की फर्स्ट वीक की जो पेमेंट थी वो मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में शेयर की थी और अब सेकंड पेमेंट आ गई है सेकंड वीक की, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। या आप पहले मेरा देख लें सेल्स बाय डे, और यहाँ पे आपको ज़्यादा शो हो रही होगी क्योंकि जो हमारा पोर्टल है उस पर कटिंग नहीं हुई होती और वो शो होती है कटिंग के बगैर, ठीक है, डिस्काउंट के बगैर। और जब हमें पेमेंट मिलती है तो वो डिस्काउंट वगैरह सब कुछ काट के, फूड पांडा के काट के, तो हमें पैसे मिलते हैं, ठीक है। ये मेरे रिव्यूज़ हैं, ये चेक करें आप कि मुझे कितने अच्छे रिव्यूज़ आ रहे हैं। ये मेरे आलू का पराठा, इसका भी बहुत ये डिमांडिंग है, और सूजी का हलवा डिमांडिंग है, माश की दाल, घर की रोटी। अच्छा जी, मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि आलू का पराठा आप कैसे बनाती हैं, आलू का बैटर कैसे बनाती हैं। तो ये मैं बैटर बना रही थी आलू का, ठीक है, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आलू सबसे पहले मैं बॉईल करती हूँ, फिर उसमें मैं प्याज कद्दूकश करके डालती हूँ। फिर मसाले में मैं जो है वो नमक डालती हूँ, चाट मसाला डालती हूँ, थोड़ी सी लाल मिर्चें डालती हूँ, थोड़ा सा बिल्कुल जो है वो फ्लेवर के लिए तिक्का मसाला डालती हूँ, और हल्की सी हल्दी वो ये डालती हूँ, ठीक है। और अजवाइन डालती हूँ थोड़ी सी, और ज़ीरा जो है वो ग्राइंड करके उस वो डालती हूँ, ठीक है। और सूखा धनिया जो है वो थोड़ा सा डालती हूँ ग्राइंड करके, ठीक है। और फिर उसके बाद ना मैं इसको करती हूँ सोते, ठीक है, हल्का सा ऑयल डाल के आपने इसको सोते करना है, ठीक है। ये जो है ना आपका तकरीबन 2 से 3 दिन ये बैटर चल जाएगा। वैसे तो मेरा एक दिन में जो है वो बैटर ख़त्म हो जाता है और मुझे जो है वो बनाना पड़ता है दिन में 2-2 दफ़ा। 2.5 किलो आलूओं का मैं बनाती हूँ बैटर, थोड़ा थोड़ा करके बनाती हूँ ताकि जो है वो ख़त्म हो जाए और पड़ा ना रहे, ठीक है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बैटर जो है वो मेरा एक दिन में मुझे 2 दफ़ा बनाना पड़ता है। फिर जब मैं ये सोते कर लेती हूँ तो फिर मैं इसमें धनिया डालती हूँ, ठीक है। और मैं इसमें डालती हूँ ना सिरके में काट के रखी हुई हैं हरी मिर्चें, वो मैं डालती हूँ इसके अंदर, ठीक है। मैं दूसरी सब्ज़ मिर्च नहीं डालती, वो फिर बहुत ज़्यादा जो है वो कड़वी लगती हैं, तो हर एक का फ्लेवर जो है वो चेंज होता है। तो वो जो होती है ना सिरके वाली जो हरी मिर्ची होती हैं वो बिल्कुल भी कड़वी नहीं होती, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। और फिर सबसे लास्ट में मैं वो डालती हूँ अनारदाना ग्राइंड करके, हल्का सा बस वो डालती हूँ। और भी कसूरी मेथी आपको मैं दिखा रही हूँ, कसूरी मेथी थोड़ी सी डालती हूँ, चुटकी, वो मैं हाथ पे मसल के तो वो फिर इस पे कर देती हूँ स्प्रेड, ठीक है। तो इसको मिक्स कर लेती हूँ और फिर मैं इसको रख लेती हूँ। ये आपको सब्ज़ मिर्चें भी नज़र आ रही होंगी, सब कुछ मैं आपको दिखा रही हूँ। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, आपके पराठे जो हैं वो ज़रूर ज़रूर जो है ना लोग पसंद करेंगे, और ये ऐसे बैटर बनाएंगी ना तो आपके पराठे बहुत हिट होंगे। 1 वीक से जो आप लोग मुझे कमेंट्स कर रहे हैं उनका भी आप लोगों को आंसर दूंगी, तो वो कमेंट्स भी मैं आप लोगों के साथ स्क्रीन पे शो करूंगी, वो आप ज़रूर देखिएगा। और जो जो भी आपके माइंड में क्वेश्चन होते हैं या जो भी कमेंट्स होते हैं वो आप ज़रूर किया करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। पिछली जो वीडियो मैंने 1 वीक पहले डाली थी उस पर कोई भी आपने मुझे सही रिस्पॉन्स नहीं शो किया, तो आप लोगों के लिए मैं डालती हूँ वीडियो, और रोज़ रोज़ तो मैं डालती नहीं हूँ, 1 वीक के बाद मेरी वीडियो आती है, तो उस पर लाइक और शेयर तो बनता है और सब्सक्राइब तो लाजमी बनता है मेरे चैनल पे। आप लोगों के लिए मैं वीडियो लेके आती हूँ, आप लोगों के साथ मैं बिल्कुल फेयर और क्लियर बात जो है ना वो आपके साथ शेयर करती हूँ। जो जो मेरे साथ हो रहा है पर्सनली वो सब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है। ये फूड पांडा को ज्वाइन करने के बाद जो है वो मेरे साथ क्या क्या हो रहा है और क्या क्या इश्यूज़ हैं मुझे, वो सब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखें, अब ये मुझे ऑर्डर आया था, ठीक है, हलवा, ये मेरा बहुत ही ज़बरदस्त जा रहा है डिमांडिंग में। और ये देखें मैंने ना पेड़े बना के रख लिए थे क्योंकि सुबह 10 बजे मेरा किचन ऑन हो जाता है, तो फिर ये मैं ना उस वक्त पेड़े बना लेती हूँ क्योंकि ऊपर नीचे ऑर्डर आते हैं पराठों के, तो फिर साथ साथ पेड़े बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि राइडर्स जो हैं वो बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं करते। जो मेरा टाइम होता है, जो मैंने बढ़ाया होता है, उस पर आगे खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि हमें ऑर्डर दें, हमारे पास टाइम नहीं है, और बस इस तरह है। फिर जो है वो डिवाइस मेरे हस्बैंड बाहर लेके जाते हैं, उनको दिखाते हैं कि ये देखें हमने जो टाइम बढ़ाया हुआ है वो हमारा टाइम है अभी, तो ये आपका तो टाइम नहीं है कि आप इस तरह बात कर रहे हैं।
तो ये है कि राइडर्स की भी सुननी चाहिए और बस मिलजुल के काम होता है, ये सिंगल बंदा तो नहीं कर सकता। तो कुछ राइडर्स भी जो है वो ख्याल किया करें। कुछ राइडर्स जो है ना वो बहुत ही अच्छे होते हैं और कुछ राइडर्स जो हैं वो बेचारे राइडें ले लेके जो है वो गुस्से में आए हुए होते हैं, तो फिर वो बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं करते और बहुत शोर करते हैं। तो आप लोग भी मुझे बताएं कि आप लोगों के ऑर्डर्स की क्या सिचुएशन चल रही है, जिन्होंने डिवाइस ऑर्डर की हुई थी वो डिवाइस आई है या नहीं आई। मुझे कमेंट्स आया था, एक सिस्टर थी उनका कि उन्होंने 19 नवंबर को फ़ी थी ना वो सबमिट करवाई थी फूड पांडा को। वो कह रही थी कि मेरा अभी तक डिवाइस नहीं आई मेरी। तो परेशान ना हो आप, मैंने उनको कमेंट का रिप्लाई भी किया था। तो काइंडली अगर वो सुन रही हैं तो मुझे रिप्लाई करें कि आपकी डिवाइस आ गई है या नहीं आई, ठीक है। और बाकी ये जी पैकिंग शैकिंग चल रही थी ऑर्डर्स वगैरह की। मेरे माशाल्लाह जो है वो स्टार्ट में ही जब स्टार्ट हुआ है ना, तो फर्स्ट जो ऑर्डर था वो तो सही, मतलब बड़ा ऑर्डर आया था, 1000 अबव था। और फिर उसके बाद जब पांडा बॉक्स लगा है तो फिर ऊपर नीचे ऑर्डर आए हैं, क्योंकि पांडा बॉक्स की 25% कटिंग और फूड पांडा की 35% कटिंग, तो फिर आपको बिल्कुल भी बचत नहीं हो सकती, ठीक है। फिर मैंने अपनी मैनेजर से बात की, तो मैंने अपनी प्राइस बढ़ाई। मैंने उनको कहा कि आप जो है वो ये अप्रूव करें मेरी रिक्वेस्ट को, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी बचत नहीं हो रही और मेरे बहुत ज़्यादा जो है वो मुझे लॉस हो रहा है, क्योंकि प्राइजेस बहुत कम थी पराठा की भी और हलवे की भी, दाल माश की भी 199 रुपीज़, और फिर उसमें से 25% डिस्काउंट था, ठीक है। 199 जो थी ना हलवे की प्राइस थी, और इसी तरह जो लच्छा पराठा था उसकी 200 थी प्राइस, और जो आलू का पराठा था उसकी 230 थी प्राइस, ठीक है। आप खुद हिसाब लगाएं कि 35% तो फूड पांडा के कट हो जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद पांडा बॉक्स जब लगता है तो 25% वो डिस्काउंट देते हैं कस्टमर को, ठीक है। और जब पांडा बॉक्स लगता है तो फिर आपका जो किचन है वो फ्रंट पे शो होता है, ये मैंने आपको बताया था। तो उस चीज़ के वो आपसे डिडक्ट करते हैं पैसे, ठीक है। फिर मेरी जो मैनेजर थी उन्होंने कहा कि 5% फूड पांडा वाला पे करते हैं और 20% जो है वो आप वेंडर जो है उस उनकी पेमेंट में से जाता है, ये जो पांडा बॉक्स लगता है, ठीक है। मैंने कहा ठीक है, अगर आपने पांडा बॉक्स लगाना है तो सही है, आप फिर मेरी प्राइजेज़ जो मैंने रिक्वेस्ट आपको किया वो फिर मेरी प्राइजेज़ बढ़ा दें। उन्होंने कहा ठीक है जी। फिर मेरी प्राइजेज़ बढ़ गई। अब आप हिसाब लगाएं, अगर आप 1000 की सेल करती हैं, ठीक है, मैं आपको इजी वे में आपको बताती हूँ। अगर आपने 1000 की सेल की है फूड पांडा पे, तो आप अपने माइंड में रखें कि आपको पांडा बॉक्स लगा के और फूड पांडा का कटिंग करके सिर्फ 400 रुपीज़ आपको मिलेंगे, ठीक है। आप अपने माइंड में ये बात क्लियरली बिठा लें कि 1000 की अगर आपने सेल किया है तो आपको 400 मिलेंगे उसके, ठीक है। इसलिए अपनी प्राइजेस को उस हिसाब से रखें। अगर आप प्राइजेस बढ़ा रही हैं तो अपनी क्वालिटी को बेस्ट से बेस्ट रखें, ठीक है। अगर आप अपनी क्वालिटी को बेस्ट से बेस्ट रखेंगी ना और आप प्राइजेस बढ़ाएंगी तो कस्टमर को बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपका पराठा 230 का था, ठीक है, आलू वाला, और आपने 479 का कर दिया आलू वाला पराठा, और आपकी क्वालिटी बहुत बेस्ट है, तो वो आपको 479 भी देंगे उस पराठे के। क्योंकि ये मैंने अप्लाई किया ना, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये आप देख रहे होंगे आलू, तो ये थे तकरीबन 2.5 किलो आलू थे जो मैं बॉयल कर रही थी, और ये मैं पेस्ट बना रही थी। ये दिन में 2 दफ़ा तकरीबन मेरे जो है ना आलू बॉयल होते हैं और पेस्ट बनता है। तो फ्रेश मैं बस पेस्ट बनाती हूँ और फिर फ्रेश मेरे जाते हैं पराठे बने हुए। फिर जब वो फिनिश होता है तो फिर मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ़ कर देती हूँ इसको, आलू के पराठे को। जो जो चीज़ें मेरी ऑफ़ होती हैं ना, तो वो इसलिए होती हैं कि वो ना ख़त्म हो जाती हैं, ठीक है। ऑर्डर्स आते हैं
तो फिर चीज़ ख़त्म हो जाती है। जैसे माश की दाल, वो भी तकरीबन मैं दिन में 2 दफ़ा बनाती हूँ जब बहुत ज़्यादा ऑर्डर आते हैं। कभी बहुत ज़्यादा ऑर्डर आते हैं, कभी कम आते हैं। तो मेरा मेन्यू जब वो बहुत छोटा सा है ना, मेरी मैनेजर कह रही थी कि आप अपना मेन्यू कंप्लीट करें, ऑन करें अपना मेन्यू। एक दिन तो उन्होंने मेन्यू खुद ही ऑन कर दिया और मुझे ऑर्डर आ गया चिकन कढ़ाई का। मेरे पास तो चिकन कढ़ाई थी ही नहीं। मैं तो अभी सारा अपना फोकस जो है वो पराठों पे रखा हुआ है। तो मैंने अभी और कुछ भी ऐड नहीं किया सिवाय आलू का पराठा, लच्छा पराठा, माश की दाल और सूजी का हलवा है मेरा, सूजी शक्कर का। वो बहुत जो है वो हिट जा रहा है। अभी मेरे पास यही चीज़ें हैं, ठीक है। मिंट रायता है, ज़ीरा रायता है, बॉयल राइस हैं। मैंने अभी मखनी स्पेशल दाल चावल जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया है, वो है। और अभी सुबह के लिए जो है ना वो मैं बना रही हूँ खोए वाले चने, ये मैंने ऐड करवाया है। तो अब देखते हैं कि उसका क्या रिस्पॉन्स आता है। अभी मैंने ऐड मतलब शुक्र है कि मैंने 3-4 दिन पहले ही रिक्वेस्ट भेज दी थी उसकी ऐड की, तो अब वो अप्रूव हो गई है। तो इसी तरह जब आपने कोई चीज़ बनानी हो, अपने मेन्यू में ऐड करनी हो, तो तकरीबन 3 से 4 दिन जो है वो 3 to 4 डेज़ वर्किंग डेज़ जो हैं वो लगते हैं, उन्होंने ये कहा हुआ है। तो ये नहीं कि आपने उस दिन चीज़ बनाई है वो और उसी दिन आप कहें कि वो आपकी ऑन हो जाएगी, तो ऐसा कभी भी नहीं होता। ये जी सूजी और शक्कर आप देख रहे हैं, घी देख रहे हैं। वैसे तो मैं डालडा में बनाती हूँ, तो ये ईवा जो है वो मिला था, डालडा नहीं मिला। तो ये भी अच्छा था। ऑर्डर आ गया हलवे का, वो भी तकरीबन 6 थी सर्विंग ना हलवे की। फिर मैंने फटाफट हलवा बनाया क्योंकि वो मेरा ख़त्म हो गया था हलवा। और हलवे की मैं आपको बताऊं, मेरी प्राइस जो है 199 थी, ठीक है। तो मुझे तो बिल्कुल भी आप देखें 25% लेस कर दें और फिर 35% लेस कर दें, मुझे क्या बच रहा था पीछे? कुछ भी नहीं, ठीक है। और वो भी जो सर्विंग है 250 ग्राम वाली बॉक्स होता है ना छोटा, जो इतना छोटा भी नहीं होता, बड़ा ही होता है, गोल राउंड शेप जो होता है वो, जिसमें हम देते हैं ना सालन, उसमें मैंने हलवा फुल भर के और ऊपर बादाम और किशमिश डाल के वो मैं देती थी 199 का, ठीक है। फिर मुझे तो बिल्कुल भी अभी तो कुछ समझ ही नहीं आ रही कि अभी अपने पास से पैसे लग रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रही। रोज़ मैं जो है वो लिखती हूँ कि कितने की चीज़ें आई हैं। तकरीबन घी का पैकेट तो मेरा रोज़ एक पैकेट मेरा फुल लगता है क्योंकि पराठे बनते हैं, ठीक है। पराठे में तो वैसे ही घी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। फिर हलवा जो है वो भी मैं घी में बनाती हूँ और फिर इस पे जो है वो मक्खन भी डालती हूँ एंड पे जब ये बन जाता है। तो बहुत ज़्यादा ख़र्चा हो रहा है, लेकिन उस हिसाब से पेमेंट नहीं आ रही। शायद पांडा बॉक्स ख़त्म होगा 31 दिसंबर को, उसके बाद कुछ समझ आए। ये जी हलवा मेरा पक के रेडी हो गया था और मैंने इसको बॉक्सेस में डाल दिया था। फिर जब ऑर्डर आएंगे तो फिर मैं इन्हीं बॉक्सेस में से सर्व करूँगी, ठीक है। तो अभी मैं आपको बॉक्सेस भी दिखाती हूँ, जो 6 बॉक्सेस मेरे गए थे, तो वो भी मैं आपके साथ वीडियो शेयर करती हूँ। ये देखें जी कितने खूबसूरत लग रहे हैं, इतनी अच्छी पैकिंग की थी मैंने, वाह वाह वाह। और ये गरम गरम हलवा किस किस ने खाना है, फटाफट कमेंट्स में आ जाएं और कमेंट करें मुझे कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, मेरी बातें कैसी लगी और मेरा हलवा और पराठे कैसे लगे। तो मुझे जल्दी से कमेंट्स करें। और जिन लोगों के मुझे बैड कमेंट्स आए हैं तो अल्लाह ताला उनको भी खुश रखे। और कुछ ने कहा है जी आप टू द पॉइंट बात नहीं करती, तो टू द पॉइंट बात मैं क्या करूं, क्योंकि मेरी आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी ना। मैं तो पिछली वीडियो को रिलेट करके तो बातें बता रही होती हूँ आप लोगों को, फूड पाना से रिलेटेड, ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड। घर बैठ के आप लोग ख़ुद कमा सकती हैं, अपने घर वालों की हेल्प कर सकती हैं। तो अगर किसी को बहुत इशू है मेरी बातों से कि टू द पॉइंट बात नहीं करती, तो वो फिर मेरी वीडियो को ना देखा करें, ठीक है। इंसान की ज़िंदगी तो टू द पॉइंट नहीं है ना।
आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे आपके रिश्ते हैं, उनको भी आप देखते हैं, टू द पॉइंट आपकी ज़िंदगी है। बस इस बात का मुझे जवाब दें। तो ये जी आलू बॉयल हो गए थे, तो फिर मैं इनको छील के अब मैं बैटर शटर बनाऊंगी, क्योंकि फटाफट काम करना होता है और टाइम बिल्कुल भी नहीं होता। अगर आपने ऑफ़ किया चीज़, तो मैं बस मेरी कोशिश होती है कि अगर मैंने ऑफ़ कर दिया तो वो फटाफट चीज़ बन जाए और फिर मैं जल्दी से ऑन कर दूं, क्योंकि मेरा मेन्यू कम है, तो इसलिए मुझे ज़्यादा इस पे फोकस करना पड़ता है कि जो चीज़ मेरी ज़्यादा रनिंग में है वो ख़त्म हुई है तो वो फ़ौरन से पहले बन जाए और फिर मैं उसको फ़ौरन ऑन कर दूं। तो आप लोग भी, जो मैंने आपको तरीका बताया है इसका आलू के पराठे का बैटर का, अगर आप इस तरह बनाती हैं तो बहुत बेस्ट है। ठीक है, आप इस तरह बनाकर सेल करके देखें, इंशाल्लाह आपके पराठे ज़रूर सेल होंगे। और आटा जो है वो मैं चक्की का यूज़ करती हूँ, आपके साथ मैं वो भी शेयर करूँगी जो मैं रेटिंग के लिए अपने ऑर्डर्स में डाल के भेजती हूँ। ये देखें मैंने बनाई थी, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूं और मुझे बताइएगा कि कैसी बनी है और आप लोग क्या यूज़ करते हैं, मार्कर से लिख के बॉक्सेस पे भेजते हैं या फिर ऐसे चिट्स बनाते हैं। तो ये मैं प्यारी प्यारी सी करके बना रही थी और मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि ये आइडिया आपको कैसा लगा है और कैसी बनी है ये सारी चिट्स। मुख्तलिफ़ डिज़ाइन बनाए थे मैंने, बस दिमाग से सोच सोच के। और ये मैंने बनाए थे रात को 1 बजे बैठ के, क्योंकि 12 बजे मेरा किचन ऑफ हुआ था, तो फिर 1 बजे बैठ के मैं ये बना रही थी। जितना आप अपने कस्टमर को वैल्यू देंगे ना, तो उतना आपका किचन जो है वो ज़बरदस्त चलेगा। ठीक है, तो कुछ कस्टमर्स होते हैं जो आप लोगों को बैड रेटिंग्स देते हैं। ठीक है, और कुछ लिखते भी नहीं है, बस 1 स्टार दे के गायब। भाई आप बताएं आपको क्या इशू है, क्या आपको खाना पसंद नहीं आया या क्या इशू था खाने में। तो बस ये खाली 1 स्टार 2 स्टार 3 स्टार दे के ना तो वो गायब हो जाती। फिर बंदा बैठ के सोचता रहता है कि क्यों, क्या मसला हो गया था मेरे खाने में। ठीक है, तो जो मुझे सुन रहे हैं, जो कस्टमर्स होते हैं जो फूड पांडा से ऑर्डर करते हैं, प्लीज़ थोड़ा सा वेट किया करें। एक तो जब आप होम शेफ़ से मंगवाते हैं तो वहाँ पे तंदूर तो लगा हुआ नहीं होता, घर की रोटी बनाते हैं, घर के पराठे बनाते हैं, तो टाइम तो लगता है। तो थोड़ा सा इस मामले में भी वेट कर लिया करें। और एक रेटिंग जब आप लोग देते हैं ना, तो उस वक्त ज़रा ख्याल किया करें कि एक बंदा जो है वो घर से आपको बना कर उसने भेजा है, तो इतनी मेहनत लगी है, तो थोड़ा जो है वो उसकी एप्रिसिएशन बनती है। अगर आपको चीज़ पसंद नहीं आई ना, वेंडर को जो है ना, आप उनका नंबर ले लें। ठीक है, उनको आप व्हाट्सएप कर दें कि भैया आप अपने खाने में ये इशू है, ये इशू है। इस तरह आप कमेंट्स भी, कुछ लोग तो बहुत बैड कमेंट्स करते हैं और कुछ लोग जो है वो खाली स्टार दे के चले जाते हैं, 1 स्टार 2 स्टार 3 स्टार, कोई इशू बताते नहीं है कि क्या मसला है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि होम शेफ़्स की जो है वो रिस्पेक्ट करें। बहुत मेहनत लगती है होम शेफ़ जब घर में खाना बना के आप लोगों को इतने अच्छे तरीके से भेजती हैं, तो थोड़ी सी तो एप्रिसिएशन बनती है ना उनकी। इस तरह आप उनको अगर अप्रिशिएट करेंगे ना, तो आप लोगों को बेस्ट से बेस्ट खाना जो है वो डिलीवर करेंगी। ठीक है, तो बाकी आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोगों के साथ क्या क्या इश्यूज़ चल रहे हैं। ठीक है, जिन्होंने फूड पांडा ज्वाइन कर लिया है, और कमेंट्स किस तरह के आते हैं आप लोगों को, और राइडर्स का क्या सिचुएशन है, कैसा बिहेवियर आप लोगों के साथ, वो भी मेरे साथ कमेंट में शेयर कीजिएगा। अभी मैं आपको अपनी जो 2nd वीक की मेरी आई है इनवॉइस, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस वीडियो में। तो आप लोगों ने एंड तक मेरी वीडियो को ज़रूर देखना है। ठीक है, स्किप नहीं करना वीडियो को, ना ही आप लोगों ने 2x लगाना है। ठीक है, पता चले 2x लगा के मेरी बातों को फॉरवर्ड कर दें और फटाफट जो है वो मेरी वीडियो को ख़त्म कर दें। मुझे सब तरीक़े पता है जो आप लोग कर रहे हैं। ठीक है, वैसे मुझे पता है कि आप लोग ऐसे नहीं हैं, ऐसे नहीं करते, पूरी बात सुनते हैं। तो मजाक कर रही थी मैं।
आगे ना मेरी वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगी कि मेरे पराठे कितने के सेल हुए हैं, आलू वाला पराठा कितने का सेल हुआ है, लच्छा पराठा कितने का सेल हुआ है। जो जो मेरी मेन्यू में है वो मैं आपको बताऊंगी। मेरे पोर्टल पे क्या आ रहा है, ठीक है। ये मेरे आ रहे थे ऑर्डर्स, तो ये मैं ऑर्डर्स की आपको सिचुएशन बता रही हूँ कि जब ये पांडा बॉक्स लगा था ना स्टार्ट में, ये तब किए हैं। ऊपर नीचे ऑर्डर, ऊपर नीचे ऑर्डर, क्योंकि पराठा जो है वो उन्होंने 150 का लगाया हुआ था, और आलू वाला पराठा 150 का लगाया हुआ था, वाह वाह। और 100 का पराठा लगाया हुआ था, लच्छा पराठा। तो वो आप ख़ुद हिसाब लगा लें, 60% कट होके तो पता नहीं 16 रुपये का शायद मुझे पड़ा था पराठा। तो फिर मैंने रेट्स बढ़ाए हैं। ये अभी मेरी इनवॉइस देख लें आप। ये मेरी सेकंड वीक की इनवॉइस है, ठीक है। 7,000 कुछ बने थे, और फर्स्ट वीक में मैंने आपको बताया था 712 रुपये बने थे, क्योंकि 2 ही ऑर्डर थे, ठीक है। तो सेकंड वीक की 7,000 कुछ हैं, या आप गौर से देख लीजिएगा। बाकी ये सारी डिटेल है, ये भी आप देख लें। थर्ड वीक की मुझे आ गई है इनवॉइस, वो आपके साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी, ठीक है। अच्छा, फूड पांडा की रजिस्ट्रेशन के बारे में मेरी एक सिस्टर हैं, उन्होंने कमेंट किया था कि आपने किस ऐप से करवाई थी, तो वो मैं आगे आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो आप देख लीजिएगा। ये फूड पांडा पाकिस्तान आप लिखेंगी तो आपके सामने आ जाएगी, आप देख सकती हैं, ठीक है। फूड पांडा पाकिस्तान लिखिएगा ना, ये मैं आपको सारा डिटेल बता रही हूँ, ठीक है। ये आप यहाँ से डिटेल देख लें। फिर आपके पास आएगा ना पार्टनर प्रोग्राम का, नीचे ऑप्शन आएगा, उस पर आपने क्लिक करना है, ठीक है। ये पार्टनर विद अस, यहाँ पे आप क्लिक करेंगी, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए सारी डिटेल मैंने बनाई है, तो ये काइंडली आप इसको चेक कर लें। और इस तरह आपने जो है फूड पांडा के साथ पार्टनर बनना है। फूड पांडा पे इस तरह आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगी, ये आपके सामने आ जाएगा न्यू पेज, रेडी टू ग्रो योर बिज़नेस, ठीक है। इसमें आप अपनी सारी डिटेल लिखेंगी, गेट स्टार्टेड करेंगी, तो वो सारा आपके पास पेजेस आना स्टार्ट हो जाएंगे। वो आपसे सारी डिटेल पूछेंगे, ठीक है। आपने रेस्टोरेंट बनाना है या शॉप बनानी है, ठीक है। ज़ाहिरी बात है हमारा शॉप तो नहीं है, घर से हम कर रहे हैं रेस्टोरेंट, ठीक है। फिर आगे एक ऑप्शन आएगा इसमें ना किचन का, तो वो फिर आपने किचन पे सिलेक्ट करना है। तो अभी मैं इसको दोबारा तो नहीं कर सकती, ठीक है, क्योंकि उनके पास सारी डिटेल चली जाती है। फिर वो आपको ईमेल करते हैं, और आपको व्हाट्सएप पे भी मैसेज वगैरह, जब आप नंबर डाल देते हैं ना, फिर आपको मैसेज करते हैं। इसी तरह मैंने जब किया था ना, तो तकरीबन 1 हफ़्ते तक मैं इसी तरह एक एक पेज को फिल करके ना उनको सबमिट करवाती थी। तो फिर उनका खुद ही मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज आ गया कि आप करना चाह रही हैं। मैंने कहा जी मैं फ़र्स्ट से करूँगी। ये मेरी प्यारी सी सिस्टर हैं, इन्होंने मुझे कमेंट किया था वीडियो क्यों नहीं अपलोड कर रही आप डियर, बेस्ट ऑफ लक। बहुत ही अच्छी सिस्टर हैं, मुझे ये कमेंट्स करती हैं, और मैंने कहा इनका मैं ज़रूर कमेंट जो है वो अपनी वीडियो में शो करूँगी। बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग मेरी वीडियो का इंतज़ार करते हैं। और मैं आप लोगों को बताऊँ कि मैं तकरीबन 3-4 दिन हो गए हैं यही कह रही हूँ कि मैं वॉइस ओवर करूँ, ठीक है, अपनी वीडियो पे। वीडियो तो मैंने कंपाइल कर ली थी काफ़ी दिन पहले ही सारे क्लिप्स, लेकिन बिल्कुल टाइम नहीं मिलता। जब ऑर्डर आते हैं ना तो कुछ समझ नहीं आती, इतना मैस हो जाता है कि बस मैं आपको क्या बताऊँ। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊँगी, कोशिश करूँगी कि कल या परसों तक मेरी न्यू वीडियो आ जाए। इसी तरह आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहें। तो ये जो हेल्प सेंटर है ना, इसके ऑप्शन को क्लिक करेंगे ना आप, तो आपके सामने ये आ जाएगा हाउ टू कांटेक्ट फूड पांडा और गेट इन टच, ठीक है। आप अपनी फूड पांडा की ऐप से भी इसको कर सकते हैं, जो आपके पास फूड पांडा की ऐप होती है ना डाउनलोड, उससे भी आप चैट कर सकते हैं, और आप इस तरह उनको मेल भी कर सकती हैं, ठीक है, जिसने भी फूड पांडा को कांटेक्ट करना हो। तो जो मेरी सिस्टर जो कह रही थी कि मेरी डिवाइस नहीं आई अभी तक, तो वो कांटेक्ट कर सकती हैं अपनी ऐप से, उनसे चैट करें, वो आप लोगों के साथ जो है वो कांटेक्ट कर लेंगे। और मैं दुआ करती हूँ कि उनकी डिवाइस आ गई हो अभी तक। तो ये थी जी वीडियो जो मैं आपके साथ आगे शेयर की थी ना पहले, जो मेरी 6 सर्विंग गई थी। तो ये था मेरा ऑर्डर सूजी शक्कर के हलवे का।
चलें जी, अब मैं यहाँ पे वीडियो अपनी ख़त्म करती हूँ, ठीक है। अब आपने मुझे बताना है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, मेरी आपको बातें कैसी लगी फूड पांडा से रिलेटेड, और जो भी आपको मेरी बात अच्छी लगी हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये जो मुझे कमेंट आया था, आलू के पराठे पर डे कितने सेल हो जाते हैं एवरेज। एवरेज आलू के पराठे तकरीबन मेरे हो जाते हैं 10, तकरीबन, नहीं तो 8 या 7, इतने, ठीक है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।